ध्यान से सुनिए, दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे रहस्यमयी जंगल अमेज़न रेन फॉरेस्ट। अमेज़न में इतना रहस्य छिपा है कि वैज्ञानिक भी आज तक पूरी तरह समझ नहीं पाए। कहा जाता है यहीं छिपे हैं धरती के सबसे खतरनाक जीव, ग्रीन एनाकोंडा, जो 30 फीट तक लंबा हो सकता है, और टाइटेनोबोआ, वो प्राचीन सांप जो कभी एक हाथी जितने बड़े जीव को भी लपेट लेता था। ये जंगल 5.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला है, यानी पूरा भारत और आधा यूरोप इसमें समा सकता है। और ये जंगल धरती की करीब 20% ऑक्सीजन बनाता है, यानी हम जो हर 5वीं सांस लेते हैं वो अमेज़न से आती है। तो सोचिए दोस्तों, अगर ये जंगल ही खत्म हो गया तो शायद हमारी सांसें भी रुक जाएंगी।